हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सब कैसे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो लेके आई हूँ आप लोगों के सामने। मतलब ओपन माउथ चैलेंज का जो वीडियो था वो तो मैं डाल ही रही थी, पर अब हम जो है वो बहुत दिनों से नहीं बनाए हैं। तो वो आप लोग उस वीडियो पे भी बहुत सारा कमेंट रहता है कि इस तरीके का वीडियो बनाऊँ, तो काफ़ी दिनों से टाइम नहीं हो रहा था, पर आज हम प्रॉपरली उसको बनाएंगे तो उसके लिए आए हैं। तो क्या है, कॉफिंग चैलेंज यार, मेरा फेवरेट चैलेंज जो कि करने में मुझे बहुत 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 अच्छा लगता है। और इस वीडियो पे भी आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार देते हो, तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ, ये वीडियो मतलब ये कॉफिंग चैलेंज का वीडियो मतलब हर टाइम तो मेरा सर्दी जुकाम वगैरह तो नहीं होता है, तो आप लोग समझ जाओगे। फिर आप लोगों का रिक्वेस्ट था तो इसलिए बना रहे हैं, ठीक है। यार बहुत मतलब ये बहुत चैलेंजिंग वीडियो है और ये पानी भी है, क्योंकि मैं जब कफिंग करती हूँ तब मुझे बहुत हंसी आती है। हाय एवरीवन, छोटा सा वीडियो था, इस पर भी प्यार दीजिएगा। बाय।